नमस्कार दोस्तों, मैं संजय नेगी अपने यूट्यूब चैनल संजय मल्टीटेक में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं लेकर आ रहा हूं एक नया वीडियो। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि पानी की टंकी पर वाटर अलार्म किस तरीके से लगाएं। तो इसके फिटमेंट के बारे में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। तो जैसा कि दोस्तों आप वीडियो में देख रहे होंगे, मैंने इसका कनेक्शन जो है बाहर में जो जहाँ पे हमारी गाड़ी खड़ी करते हैं वहाँ पे से मैंने ये बल्ब से इसका कनेक्शन निकाला है दोस्तों। तो ये अलार्म मशीन है। तो इससे हमने ये कनेक्शन निकाला और फिर यहाँ से ये तार को हम यहाँ गेट के रास्ते होते हुए बाहर से, और बाहर से हमारे गेट के बाहर से होते हुए ऊपर जो हमारा जीना है, जीने के बाहर से होते हुए यहाँ से ये ऊपर दोस्तों, और ये ऊपर जीने ऊपर मोमटी में चला गया। और फिर हम दोस्तों इसको यहाँ से तार को ले जाते हुए रूटीन करते हुए इसको हम टंकी पे ले गए। और टंकी के दोस्तों जस्ट जहाँ से पानी इन होता है वहाँ से हमने यहाँ पे हल्का एक छेद करना है दोस्तों, किसी उसके माध्यम से किसी भी चीज़ से हम इसको छेद कर सकते हैं। और यहाँ से इसको हमने तारों को दोनों को अंदर निकाला। जहाँ पे इसका वाटर टैंक का बॉल होता है उसके बगल में ही हमको इसको तार को नीचे लटका देना है जहाँ तक हमें पानी का लेवल चाहिए। तो जैसे ही पानी इस पर टच होगा तो ये अलार्म बजना शुरू हो जाएगा। तो इससे हमें ये पता चल जाएगा कि हमारी पानी की टंकी भर चुकी है। तो हम अपने जो है पानी की मोटर को बंद कर सकते हैं ताकि हमारी मोटर अनावश्यक ना चले, क्योंकि अगर अनावश्यक मोटर चलती रहेगी तो मोटर ख़राब हो सकती है। दोस्तों अब हम अपना अलार्म चेक करेंगे कि हमारा अलार्म काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो दोस्तों देखो, अलार्म बजने बैठ गया है। तो इसका मतलब हमारी पानी की टंकी भर चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से हमको आसानी से ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बार बार टंकी में। तो इस तरीके से हम अपनी जो है टंकी को भर सकते हैं और पता चल जाएगा हमें। और इस तरीके से हम अलार्म बजने के बाद अपनी मोटर को आसानी से बंद कर सकते हैं। और जो है हमारी इससे बिजली की बचत भी हो जाएगी और हमारी अनावश्यक मोटर नहीं चलेगी। तो इस तरीके से दोस्तों हम अलार्म बजने के बाद अपनी मोटर को बंद कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।